नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। हमारे न्यू व्यूअर्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे नए वीडियो उनको मिल सकें। और दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जिनकी नाक में एलर्जी है, जिनको साइनस है, माइग्रेन है और आधे सर में दर्द रहता है, उनके लिए सबसे अच्छी मेडिसिन है वो है हमारी गाय का देसी घी। देसी गाय का देसी घी मतलब जो हमारे घर में गाय होती है उसका। दोस्तों, आपको गाय का घी यूज करना है और गाय का घी देसी होना चाहिए। किसी भी कंपनी या किसी भी स्वदेशी या किसी भी ऐसा घी नहीं होना चाहिए जिसमें जो बाहर से खरीदा गया हो। ये गाय का अपना घर का घी होना चाहिए। आपको उसको यूज कैसे करना है उसका हम आपको बताते हैं। दोस्तों, जो गाय का देसी घी होगा वो पीले रंग का होगा, जैसे आपको दिख रहा है। आप इसको हल्का चम्मच में हल्का सा गर्म कर ले ताकि ये मेल्ट हो जाए, ज़्यादा गर्म ना हो। और उसकी एक एक बूंद अपने दोनों नाकों में डाल लीजिए और लेट कर, और उसको हल्का सा अंदर खींचिए ताकि ना तो वो पूरी तरह से अंदर जाए और ना ही बाहर रहे। जब नाक के बीच में बिल्कुल हो जाए तो उसके बाद में आप इसको डालकर लेटे रहिए। इससे आपको अगर नींद नहीं आने की बीमारी है तो वो भी सोल्व हो जाएगी। आपके सिर में दर्द है वो भी सोल्व हो जाएगा, माइग्रेन है वो भी सोल्व हो जाएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो, आप 2 से 3 दिन में अच्छी तरह से आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। थैंक यू। जय हिंद। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें, सब्सक्राइब करिए और लोगों को जरूर बताइए। थैंक यू।